हे यू, अरे तुम वो विनीति हो ना, विनीवर्स वाले। हाँ तुम मैं आपका बहुत बड़ा फैन हूँ। आप हाथ हिलाओ ना। अरे वाह, ही वेव्ड एट मी। ओ वो चीखा है। हू, और एक बार चीखा। वाह वाह। सर एक सेकेंड। नहीं नहीं, मैं तुम्हें हाथ नहीं लगा सकता। क्या पता कोरोना हो इसमें। कहाँ लगाऊं? फिर वो शेम्बूड इधर लगाओ, मेरे टी शर्ट पे। ये तुम्हें चाहिए? अरे कोरोना वोरोना कुछ नहीं होता सर, मैं आपका बहुत बड़ा फैन है, मेरे को कुछ नहीं होएगा। हाँ ऐसे ऐसे। वेरी गुड सर। फिर मैं टी शर्ट संभाल के रखेगा, मैं आपको बहुत बड़ा फैन है। थैंक यू सर। टेक केयर, मिलते हैं हॉस्पिटल में।